तो देख सकते हैं हमारी बैकहो लोडर चालू हो चुकी है, आ चुकी है साइड पे। और यहाँ इतना खतरनाक जगह है भैया, आपको दिखा दूँ। ये देखिए नीचे जिस तरीके से मटेरियल डाल रहा है जेसीबी ऑपरेटर। अगर ये गलती से मशीन अगर कंट्रोल नहीं होती है तो मशीन भी नीचे जाएगा और ऑपरेटर भी नीचे जाएगा। तो इस जगह पे काम करने के लिए बहुत ज़्यादा रिस्क लेना पड़ता है और बहुत ज़्यादा ध्यान देकर केयरफुली काम करना पड़ता है। ऐसे काम अगर आप लोग कर सकते हैं तो मुझे बैकहो लोडर और व्हील लोडर ऑपरेटर की ज़रूरत है। आप लोग अपना नंबर कमेंट बॉक्स में डालिए, मैं आप लोगों से कांटेक्ट कर लूँगा। और हैवी लाइसेंस होना चाहिए ब्रो, क्योंकि लिमिटेड कंपनी है तो हैवी लाइसेंस चाहिए यहाँ पे।